से घिरी मार्गला। ये जी बादल उड़ते जा रहे हैं। ये देखें सर, रोड पे कैसे बादल उड़ते जा रहे हैं। ये है मार्गला की खूबसूरती। मैं और मेरा शेरू। Check this out. Completely बादलों के अंदर है उस टाइम पे। कितने गहरे बादल हैं यहाँ पे, हल्की हल्की फुहार पड़ रही है। तेज बारिश होने वाली है। वादा किया था कि मैं आपको किसी और वीडियो में बातों की अटकेलियाँ दिखाऊंगा, वो मैंने वादा आज पूरा कर दिया। ये भाई साहब एक मेरे साथ एंजॉय कर रहे हैं, कुछ छलांग लगा दी उन्होंने। यार कुछ नहीं कहता भाई, आजा। इधर आ गए हैं जी, नाराज होके जा रहे हैं। हल्की हल्की बारिश हो रही है जी, बादलों के बीच में। हल्की हल्की फुहार का अपना ही मजा है। बादल आपके जिस्म से मस करके गुजर रहे हैं। फ्रेश एयर, गाना याद आ गया। मंजर ये मेरा दिल है, एक बूंद तो बरसाओ करके बहाना, तुम चले आओ चले आओ। कैसा लगा जरूर बताइएगा। शेरू और मैं, सुहाना मौसम। देखें बादल कैसे रोड से जा रहे हैं। बादलों में घिरी है ये शाफैसल मस्जिद। आज शायद आपको क्लियर नजर नहीं आएगी। पे अब देखें बादल कैसे जा रहे हैं, दरख्तों को छूते हुए। ऐसे रोक लो। शहजादे जा रहे हैं।
बरसाओ